जम्मू कश्मीर से अगले कॉलर हैं निशा हमारे साथ। स्वागत है निशा। हाय मैम, गुड आफ्टरनून। जी गुड आफ्टरनून। गुड आफ्टरनून। हाँ, मैं सवाल करना चाहती हूँ। एक्चुअली मेरे ना पति कोई 2-3 महीने से उनको सूखी खांसी है। सूखी खांसी? तो हाँ, और उनका ना वेट एकदम मतलब लूज हो गया। वेट एकदम से कम हो गया? हाँ, बहुत कम हो गया। तो इसलिए मैं हकीम साहब से बात कर रही हूँ। मैं इतनी खुशी हूँ कि इनके साथ मैं बात कर रही हूँ सर जी। नमस्ते सर जी। आदर। हाँ, तो कितनी उम्र है आपके पति देव की? हाँ, ये सर कोई 37-38 साल। कोई तकलीफ तो नहीं है ना पेट में? सर हाँ, पहले हर गर्मी में ना उनको कभी पेट में दर्द रहता था, कभी पीले की शिकायत, कभी ये मतलब होता रहता, और इस बार खांसी होगी। और ड्रिंक स्मोकिंग करते हैं, मानते तो है नहीं। अच्छा। हाँ, ठीक है। बीपी भी रहता है काफी। आपके होते हुए ये हरकत करते हैं, इसका मतलब है कुछ असर कम है आपका। बहरहाल मैं मजाक कर रहा था। आप तो खुद उनसे बहुत ज़्यादा उनका कहना मानती हैं, उन्हें चाहिए कि कुछ कहना आपका भी माने। अच्छा देखिए, अगर इतनी खांसी हो रही है तो एक बार खून की जांच भी करा लें, बहुत ज़्यादा है तो। और वेट लॉस होना एकदम से अच्छा नहीं है। कोई लीवर की परेशानी या इन्फेक्शन हो सकता है, करा लें तो बहुत अच्छा है। नहीं तो मैं उनको नुस्खा बताता हूँ। आपके किचन में वो है ना पीपलें निकालिए, उसमें से एक लंबी सी होती है ना, खूबसूरत सी 1-1.5 इंच की पीपलें कहलाते हैं। वो आप लोग यूज़ पता नहीं करते, लेकिन पीपलें आप सर्च करेंगे तो समझ जाएंगे। 1 इंच 1.5 इंच की होती है। आधा एक लें और आधा दांत से ऐसे तोड़ के उसे चूसते रहें, चबाते रहें और गर्म पानी पी लें। ऐसा दिन में 2 बार कर सकते हैं, बहुत जल्दी इनको फ़ायदा होना मुमकिन है। ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फ़ायदा उठाने के लिए हमारे चैनल हकीम सुलेमान खान को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज़्यादा आप फ़ायदा उठा सकें।